अगर आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आ रही है तो इसको गंभीरता से लेना होगा, क्योंकि ये हड्डियों से जुड़ी गंभीर बीमारियों का लक्षण है। जोड़ों में आने वाली इस प्रकार की आवाज़ों को मेडिकल साइंस में क्रिप्टस कहा जाता है। ऐसी आवाज़ आने के पीछे का कारण जोड़ों में मौजूद द्रव में हवा के छोटे बुलबुलों का फूटना है। कई बार जोड़ों के बाहर मांसपेशियों में टेंडन या फिर लिगामेंट की रगड़ से भी आवाज़ सुनाई देती है। जोड़ों से आवाज़ आना ऑस्टियोआर्थराइटिस का संकेत है। यह एक प्रकार का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरे में लचीले ऊतकों की संख्या कम हो जाती है। घुटने के जोड़ों में मौजूद कार्टिलेज भी धीरे धीरे खत्म होने लगता है। इस तरह की आवाज़ आने के साथ दर्द नहीं होता है तो समस्या गंभीर नहीं मानी जाती है, लेकिन कटकट की आवाज़ के साथ दर्द होता है तो समस्या गंभीर मानी जाती है। अगर आप भी ऐसी किसी समस्या से परेशान हैं तो इससे बचने के लिए देसी उपाय अपना सकते हैं। रात को आधा चम्मच मेथी के दाने पानी में भिगो दें और सुबह मेथी दानों को चबा चबा कर खाएं। इसके बाद उस पानी को पी लें। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों के बीच एयर बबल्स की समस्या खत्म हो जाएगी और आवाज़ आना भी बंद हो जाएगी। हड्डियों की आवाज़ आने का मतलब लुब्रिकेंट की कमी भी हो सकती है। उम्र बढ़ने के साथ ये समस्या बढ़ने लगती है। इसमें दर्द भी रहने लगता है। इसके पीछे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। कैल्शियम की कमी दूर करने के लिए नियमित 2 से 3 गिलास तक दूध पिएं। इससे आराम मिलता है, दर्द भी कम होगा। भुने चने में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ ही गुड़ का भी सेवन शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने चना एक साथ खाते हैं तो हड्डियों की कमजोरी दूर होगी और कटकट की आवाज़ आना भी बंद हो जाएगी।